हेलो व्यूअर, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं हूं सलमान और आप देख रहे हैं इंडियन बजीज एंड लव बर्ड चैनल। दोस्तों आज का वीडियो का टॉपिक ये है कि लव बर्ड के जब चिक्स निकलते हैं, पट्ठे सेल्फ हो जाते हैं, तो उनको हमें अलग करना चाहिए या नहीं। लव बर्ड की फर्स्ट क्लच कंप्लीट हो चुका है, तो मैं भी अपने बच्चों को अलग करूंगा और क्यों अलग करूंगा वो भी मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। वेलकम बैक टू माय चैनल। दोस्तों ये देख सकते हैं मैं लव की कॉलोनी में आ चुका हूँ। दोस्तों टॉपिक ये है कि लव के जब चिक्स निकलते हैं तो हमें अलग क्यों करना चाहिए। दोस्तों ये देख सकते हैं कि मैंने लव के ये कॉलोनी के अंदर जब आया हूँ तो मैंने देखा कि लव के चिक्स कुछ बॉक्स से बाहर आ चुके हैं और कुछ ऐसे हैं जो सेल्फ हो चुके हैं। तो ये देख सकते हैं लव का ये चिक है, ये काफ़ी बड़ा हो चुका है और ये सेल्फ भी हो चुका है। तो ये देखिए, देख सकते हैं ये जाली से चिपका हुआ है और ये सेल्फ भी हो चुका है। तो अब मुझे इनको अलग करना है। दोस्तों जब बर्ड का क्लच कंप्लीट होता है, बच्चे जब बॉक्स में होते हैं तो माँ बाप उनको फीड करवाते हैं। तो जब बच्चा बॉक्स से बाहर आता है तो तब भी माँ बाप उसको फीड करवाते हैं। क्यों फीड करवाते हैं? जब तक बच्चा खुद सेल्फ नहीं हो जाता जब तक उसको फीड करवाते रहते हैं। और जब बच्चा उड़कर नीचे आता है, उतरकर फर्श पर, जब ज़मीन पर उड़कर आता है तो वो देखता है ज़मीन पर दाना है, और जब अपने बड़ों को, माँ बाप को देखता है और बाकी बर्ड को देखता है दाना खाते हुए, तो वो धीरे धीरे दाना खाना सीख जाता है। तो बर्ड का बच्चा सेल्फ हो जाता है। तो सेल्फ जब हो जाता है तो लव बर्ड के बच्चों के अंदर एक आदत होती है कि वो सेल्फ होने के बाद भी वो बर्ड के बॉक्स के अंदर जाता है, जिस बॉक्स में वो पैदा हुआ है। जब मेल फीमेल हैं, जो बच्चों के माँ बाप हैं, वो दूसरे क्लच पर आने लगते हैं जब बच्चे सेल्फ हो जाते हैं। तो दोस्तों जब वो बच्चे सेल्फ हो जाते हैं और माँ बाप उनके दूसरे क्लच पर आते हैं, मतलब फीमेल अंडे देने वाली होती है, तो बच्चे क्या करते हैं, वो बॉक्स के अंदर दोबारा घुसने लगते हैं। तो दोस्तों ऐसा होता है कि बच्चे बार बार बॉक्स के अंदर घुसते हैं और उसी दौरान अगर फीमेल अंडे दे देती है और बच्चे उसी बॉक्स में जाने लगते हैं तो अंडे ख़राब होने का डर रहता है। और ऐसा होता है कि फ़ीमेल जब बॉक्स के अंदर उतरती है तो वो जब अंडे देने के बाद वो एहतियात से उतरती है कि उसके अंडा फूटे नहीं, वो एकदम से बॉक्स के अंदर ना उतरे। और बच्चे जब होते हैं तो बच्चे वो डायरेक्ट होल पर बैठते हैं और एकदम से अंदर कूद जाते हैं बॉक्स के अंदर। तो उससे ये होता है कि उनका पैर कभी भी अंडे के ऊपर पड़ सकता है, अंडा फूट सकता है। तो ये वजह है दोस्तों, जैसे ही बच्चा आपका सेल्फ हो जाता है तो आप उसको अलग कर दीजिए फ़ौरन। तो यही मैं आज आप करने वाला हूं दोस्तों, कि बच्चों को मैं पकड़ूंगा जो मेरे नॉन रिंग के लव बर्ड के बच्चे चिक्स निकले हैं, जो मेरे ये नॉन रिंग के चिक निकले हैं, जो रोज़ी पीच फेस है और रोज़ी ऑफलाइन है, ये सब बच्चे निकले, तो इनको मैं अलग करने वाला हूँ। तो दोस्तों अब इसको बच्चों को पकड़ते हैं और केज के अंदर छोड़ते हैं। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, मैंने इनको इस केज के अंदर छोड़ दिया है। दोस्तों ये बच्चे मैंने अभी 6 बच्चे पकड़कर सेपरेट किए हैं, क्योंकि अभी 4 बच्चे जो हैं वो अभी बॉक्स के अंदर, क्योंकि सेल्फ नहीं हुए हैं, अभी वो कॉलोनी के अंदर ही हैं। एक लुटीन ऑफलाइन है और बाकी रोज़ी ऑफलाइन और एक रोज़ी पीच फेस। और ये 8 बच्चे हैं और 8 में से इसके अंदर मैंने 6 बच्चे इसके अंदर केज के अंदर सेपरेट किए हैं। और इसके अंदर एक लोटिनो ऑफलाइन का है, वो इसके अंदर मैंने केज के अंदर ही छोड़ा है, अभी कॉलोनी में ही है, क्योंकि मुझे लोटिनो ऑफलाइन को रोकना है। और दोस्तों मैं लेके चलता हूँ ये डायलूट की तरफ, और ये डायलूट के चिक्स आप देख सकते हैं। देखिए माशाल्लाह से कितने खूबसूरत बच्चे निकले हैं। तो ये देख सकते हैं डायलूट के चिक हैं ये, और ये कितने खूबसूरत बच्चे निकले हैं। और दोस्तों इस डायलूट का पेयर है माशाल्लाह, बहुत ही अच्छा पेयर है, और ये सब बच्चों को पालता है। और अंडे इसके 6 अंडे दिए थे, 6 अंडे इसके फर्टाइल थे और 6 ही बच्चे निकले थे। लेकिन एक छोटा बच्चा, सबसे छोटा, वो दबकर मर चुका था जब निकला था। लेकिन 5 बच्चे इसने खूब आसानी से, बहुत अच्छे तरीके से इसने पाले हैं। और ये देख सकते हैं बच्चों की हेल्थ और बच्चों का कलर देखिए। और मैंने भी बहुत अच्छी डाइट दी है इनको, सुबह शाम सॉफ्ट फूड दिया है और ब्रीडिंग फार्मूला यूज़ करवाया है। तो ये रिज़ल्ट आप देख सकते हैं कितना अच्छा रिज़ल्ट है। और ये दोस्तों मटकी के अंदर ही हैं और ये ऑलरेडी पहले ही बुक हो चुके हैं। और मैं इनको अभी सेल करूंगा, पहले क्लच का, फिर दूसरे क्लच के मैं अपने बच्चे अपने लिए रोकूंगा। तो दोस्तों आपको इस तरह से सेपरेट करने हैं लव बर्ड के चिक, और सेपरेट ज़रूर करें। जैसे बच्चे सेल्फ हो जाते हैं आप उसको ज़रूर सेपरेट करें। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, और वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए अच्छे टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।